वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो भाई काफ़ी टाइम बैठे हैं यहाँ पे बर्गर किंग पे भाई, और ऑर्डर भी नहीं है। 9 बजे लॉगिन किए थे, 11 बजने वाले भाई, एक भी ऑर्डर नहीं मारे। और भाई लोग भी वेट कर रहे भाई, आधे घंटे वेट कर रहे भाई, आधे घंटे से। वो तो बैलगाड़ी खेल रहा भाई, देखते हैं। 5643 ओके। तो भाई काफ़ी टाइम होने के बाद हमें हमारा ऑर्डर मिल गया है, तो अब चलते हैं भाई साकिना। काफ़ी टाइम होने के बाद अभी हम पहुंच गए हैं बेल बाजार, जो पूरा रोड खाली है। तो भाई यहाँ से पूरा रोड खाली ही रहना चाहिए तो अच्छा लगेगा। हो गया यहाँ पे तो कुछ भी ट्रैफिक नहीं है, पूरा खाली है भाई। मिल गया ट्रैफिक, ये देखिए भाई, पहुंच गए कस्टमर के लोकेशन पे। तो टाइम होने के बाद हमने ऑर्डर दे दिया। तो भाई इस ऑर्डर का हमें मिला वो भी 39 रुपीज़, जो बहुत